तोता और उसका एक बच्चा डेजर्ट पर बरगेर खा रहे होते हैं। फिर अचानक से तोते को प्यास लगती है। फिर तोते फावड़ा लेकर तालाब खोदते हैं और तोते पानी की बाल्टियां लेकर आते हैं और उन पानी से तालाब भरते हैं। फिर दोनों तोते उस तालाब में पानी पीकर संतुष्ट होते हैं। लेकिन एक दिन ज्यादा गर्मी की वजह से वो तालाब का पानी सूखकर तालाब खाली हो जाता है। फिर दोनों तोता दुखी अनुभव करते हैं। फिर एक दोस्त तोता आता है और तोते दोस्त तोते के लिए एक टंकी ट्रक पर कभी ना सूखने वाला पानी लाकर देता है। फिर तोता एक पाइप से टंकी का पानी से तालाब भरता है और मजे से तालाब पर नहाकर पानी पीते हैं। फिर तोता के लिए